बसमरिम तो दोस्तों कैसे मिजाज आप सबके उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे मेरा नाम है अब्दुल अब्दुलवाज बलोच और आप देख रहे हैं लर्न अरेबिक विद वाजिद जी तो दोस्तों आज की वीडियो भी हर बार की तरह मैंने बहुत ही स्पेशल तरीके से आप लोगों के लिए तैयार की है जिसमें थर्टी सेंटेंसीज़ हैं जो कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बोले जाते हैं और आज का फोकस ये है कि अगर आप किसी ऑफिस में या किसी दफ्तर में काम करते हैं तो वहाँ पर जो लोकल स्पोकन बोली जाती है अरेबिक तो वो जुमले मैंने आप लोगों के लिए तैयार किए हैं जो कि रोज़मर्रा के कामों में बोले जाते हैं तो चलिए वीडियो को आगाज़ करते हैं और वीडियो को आगाज़ करने से पहले आप लोगों को बता दूँ कि मैंने व्हाट्सअप का चैनल बना लिया है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है जिसमें मैं रोज़मर्रा के जो भी व्लॉग डालूंगा या जो भी वीडियोस अपलोड करूंगा उसके बारे में इंफॉर्मेशन आपको पहले से मिल जाए करेगी क्योंकि जितनी भी इन्फॉर्मेशन है का यह होता है कि आप पूरी वीडियो आपको देखनी पड़ती है लेकिन अब शॉर्ट में जो है व्हाट्सअप का जैसे ही आप पेज जो है मेरा फॉलो करेंगे तमाम नोटिफिकेशन आपको मेरे उस पेज पर मिल जाएंगी लिंक डिस्क्रिप्शन पर है जल्दी से जाएँ और उसको जाके फॉलो करें और इसके अलावा जो लोग भी मेरे चैनल पर नए हैं वो जो है चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि जो मैं लाइव क्लासेस जो आप लोगों को देता हूं उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं सबसे पहला जुमला है ये काम मुकम्मल हो चुका है ठीक है जैसे कोई काम खत्म होता है तो हम बोलते हैं ये काम मुकम्मल हो चुका है तो रैपिंग में बोलेंगे अल यानी कि दिस टास्क इज कम्प्लीटेड जैसे कि हम कोई काम कर रहे हो जैसे ही खत्म होता है तो हम ये बोलेंगे दूसरा सेंटेंस है आपको मेरी मदद की जरूरत है आपको मेरी मदद की ज़रूरत है ये एक सवालिया जो है जो सेंटेंस है इसको रेबिंग में बोलेंगे हेल्थी यानी कि आपको मेरी मदद की ज़रूरत है इंग्लिश में बोलेंगे डू यू नीड माई हेल्प अगर वीडियो पसंद आ रही है तो उसको लाइक करें तीसरे सेंटेंस की तरफ जाते हैं मैं फ़ौरन आ रहा हूँ जैसे ही अब से कोई कहता है कि मित जी मित जी तो आपने रेबिंग में बोला है हालन या आप ये भी कह सकते हैं भी कह सकते हैं ठीक है हालन भी कहते हैं और अलहेन भी कहते हैं ठीक है और इंग्लिश में बोलेंगे आई एम कमिंग राइट नाउ ठीक है तो चले आगे बढ़ते हैं चौथा सेंटेंस है आपने वो फाइल देखी जैसा कि कोई फाइल गुम हो जाती है तो अक्सर हम लोग बोलते हैं क्या आपने वो फाइल देखी तो अरेबिक में बोलेंगे हल मलफ, हल रायत अलमलफ रायत का मतलब होता है देखना ठीक है या हम ये कह सकते हैं शुफ्तलमल्फ ये भी कह सकते हैं ठीक है स्पोकन में बहुत सारी चीजें आ जाती हैं लेकिन जो मैं आपको बाय रिटर्न दे रहा हूं आपने इसको फॉलो करना है ठीक है शुफ्त भी कहते हैं लोकल में यानी कि डिड यू सी दैट फाइल ठीक है क्या आपने फाइल देखी तो पांचवा सेंटेंस है ब्राह करम ये चेक कर लें ब्राह करम ये चेक कर लें जैसे कि कोई काम ख़त्म होता है हम अपने सेट को मुदीर को या जो भी वहाँ पर मैनेजर होगा तो हम उसको कहेंगे ब्राह करम ये चेक कर लें तो अरबी में बोलते हैं शेख एले लोह समत शैक एले यानी कि चेक इट आउट इफ़ यू डोंट माइंड या इफ़ यू आर फ्री या चेक इट ठीक है ना चेक इट राइट नाउ ये भी कह सकते हैं बहुत से सेंटेंसेस बनते हैं अच्छा यहां पर मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा अक्सर लोग कमेंट्स में पूछते रहते हैं कि इसका ये मतलब हो सकता है ये मतलब हो सकता है ये जितने भी हैं आप लोगों को सिर्फ समझाने के लिए ठीक है थीके? आपका ज़्यादा जो फोकस है वो अरेबिक पर होना चाहिए जो कि हमारा मौजू है ठीक है जिसकी बिना पर हमने ये चैनल जनरेट किया है आप लोगों को सिखाने का मकसद जो है वो अरेबिक है ना कि ये उर्दू और इंग्लिश है ये उर्दू और इंग्लिश साथ में मैंने इसलिए ऐड किया है जो कि हमारे स्पोकन के जो लोग हैं जो कि इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश जो कि उर्दू जानते हैं तो उन लोगों के लिए जो है मैंने ये हेल्पिंग वर्ड्स डाले हुए हैं ठीक है और अब तो मज़े की बात ये है कि काफ़ी अरबी लोग भी हमारे इस चैनल को जो है फॉलो कर रहे हैं और वो उर्दू सीख रहे हैं ठीक है तो ये भी बड़ी खुशी की बात है और आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप लोगों ने मेरे पाँच सब्सक्राइबर माशा बहुत ही जो है जल्द मुकम्मल किए हैं जो कि मैंने कभी एक्सपेक्ट ही नहीं किए थे आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया और इस तरह हमें सपोर्ट करते रहें और हमारे इस चैनल की जो है ग्रोथ आप लोगों से बढ़ती है ठीक है तो चले अब हम आगे बढ़ते हैं मुझे इस पर काम करना है तो अरबिक में बोलेंगे लाजिम अश्तगल अले लाजिम अश्तगल अले आई नीड टू वर्क ऑन इट सातवां सेंटेंस है मैं अभी मसरूफ हूँ जैसे हम कोई आपसे पूछता है अच्छा सबसे पहले ये जो साथ साथ मैं आप लोगों को ये बता रहा हूँ कि कौन सऊदी क्या कहेगा और आपने क्या रिप्लाई देना है तो आपने रिप्लाई में ये कहना है वो आपको कहेगा इंतफ़ादी ठीक है वोला मशगूल इंत मशगूल ऐसे भी कहेगा आपने जवाब में बोलना है आना मशगूल अलआन आना मशगूल अलआन मशगूल तो आपको पता ही है उर्दू का है यार क्या इसमें है मतलब आप लोग ऐसे पजल हो जाते हैं वहाँ पर जाकर अक्सर मैंने लोगों को देखा है हमारे अरब के और इंडियन पाकिस्तानी तो जैसे ही कोई अरबी आ जाता है तो ऐसे मतलब उनके जो है छक्के छूट जाते हैं ठीक है तो आप लोगों ने घबराना नहीं है और अरबी को जो है सही तरीके से सीखें ताकि आप लोग घबराएं नहीं ठीक है आप कहेंगे आना मशगूल अल आन अल आन का मतलब यानी कि राइट नाउ आई एम बिजी राइट नाउ ठीक है अगला आठवां सेंटेंस है जो कि थोड़ा सा लंबा भी है क्या आपने उस पर कोई फैसला किया या नहीं ठीक है ये आपसे अब की राय पूछ रहा है क्या आपने उस पर कोई फैसला किया या नहीं तो रेबिक में बोलेंगे गर्र तोफी व ललिस्सा गर्र तुफी व ललिस्सा गर्रता गर्रत मतलब यानी कि फैसला ना ठीक है ना यानी कोई कोई डिसीजन लेना तो आपना आपने कोई चीज डिसाइड की है या नहीं ठीक है दोबारा से सुन ले क्या आपने इस पर कोई फैसला किया है या नहीं गर्र तोफी व ठीक है इंग्लिश में बोलेंगे हैव यू डिसाइडेड ऑन इट और नॉट येट ठीक है और सेंटेंस है आपको इस रिपोर्ट का जायजा लेना है जैसे आपको बोस आपको कोई चीज देता है तो आपको कहेगा अच्छा यहां पर कुछ भी लगा सकते हैं ठीक है वैसे जो जो रेबिक सेंटेंस है वो ये बन रहा है लाजिम तताले अल तगरीर तगरीर जो है रिपोर्ट को कहा जाता है किसी मतलब के कोई चीज को आपको चेक करने के लिए दी जाएगी तो वो होगी रिपोर्ट और रिपोर्ट को रेपिक में कहा जाता है अल तगरीर ठीक है लाजिम तताले अल तगरीर तताले का मतलब यानी कि जायजा लेना किसी चीज को देखना चेक करना ठीक है और दसवा सेंटेंस है मुझे इसका जवाब देना है मुझे इसका जवाब देना है यानी कि लाजि अरुतले यानी कि आई हैव टू रिस्पॉन्ड टू इट और ग्यारह सेंटेंस है ये मेरे लिए अहम है ये मेरे लिए अहम है तो रेबिंग में बोलेंगे हाजर शे मुहिम ली हाजत शे मुहिम ली यानि कि ये मेरे लिए अहम है इंग्लिश में बोलेंगे दिस इज समिंग इम्पोर्टेंट टू मीन ठीक है चले अब हम आगे बढ़ते हैं आपका शुक्रिया आपका शुक्रिया यहां पर अक्सर हम लोग शुकरन कह के जान छुड़ा देते हैं जबकि आपने कहना है कि आपका शुक्रिया तो उसके लिए कहेंगे शुक्र लक लक का मतलब यानी कि आपका यानी कि तुम्हारा ठीक है शुक्रन लक यानी कि थैंक यू सो मच ठीक है क्या आपने इस मीटिंग की तैयारी की क्या आपने इस मीटिंग की तैयारी की तो रेबिक में बोलेंगे हजरत लिल इजतवाजरत इजतम इजतमा जो है मीटिंग को कहा जाता है और यानी कि किसी चीज को तैयार करना हाजिर करना ठीक है ये हाजिर से निकला लिकर, गया मैं आपसे बात करना चाहता हूँ मैं आपसे बात करना चाहता हूँ अरबी में बोलेंगे अतकल्लम अतकलम उरीद अतकल्लम मक उरीद, उरीद का मतलब यानी कि अब अब अतकल्लम मक ये भी कह सकते हैं उरीद का मतलब जो है चाहना कल्लम यानी कि बात करना माक यानी कि तुम्हारे साथ हम लोग क्या कहते हैं सवा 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 कलाम अंता जो कि बिल्कुल गलत है ठीक है तो आपने कहना है यानी उर्द वन टू यू ये काम अभी नहीं हो सकता जैसे कोई चीज आ जाती है और आप मसरूफ हैं तो आपने जब इनकार करना है तो कुछ इस अंदाज से करना है मा मा यमदी अलहैन यानी कि मैं ये काम अभी नहीं कर सकता यानी कि अभी यानी कि कर सकना ठीक है यानी कि दिस कॉन्ट बी डन राइट नाउ ठीक है यानी कि ये मैं अभी नहीं कर सकता म यदी अलहैन हम बाद में इस बात पर बात करेंगे ठीक है जब हम मसरूफ हो जाते हैं तो हमने कहना है कि हम बाद में इस पर बात करेंगे तो अरेबिक वो बोलेंगे बात करेंगे अन इसके बारे में या इस पर, ठीक है यानी कि वी विल टॉक अबाउट इट लेटर ठीक है अगर वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक करें चले अब हम आगे बढ़ते हैं इसकी वजाहतें जैसे कोई चीज समझ में नहीं आती तो आपने कहना है वह हाँ आदा वाजली वाजली यानी कि मेरे लिए वाजह करो वजाहत करो इसकी जब कोई चीज़ आपको समझ नहीं आ रही होती तो आप कहते हैं अनमा अफहम यानी कि मैं नहीं समझा वाजी हा आजा वाजली यानी कि ये मेरे लिए जो है इसकी वजाहत करो इसको सही तरह से समझाओ ठीक है इंग्लिश में बोलेंगे प्लीज़ एक्सप्लेन दिस टू मी ठीक है प्लीज़ एक्सप्लेन दिस टू मी यानी कि वाजहली ठीक है आपको ये दस्तावेज़ फराहम करनी होगी आपको ये दस्तावेज फ्राहम करनी होगी तो में बोलेंगे लाजिम तो हाजी लाजिम यानी कि जरूरी ठीक है जरूरी तवफर यानी कि फ्राहम करना हाजी यानी कि ये अल वसीगा वसीगा यानी कि जो डॉक्यूमेंट्स हैं जो तगारीर हैं, जो दस्तावेजा हैं उसको कहा जाता है ठीक है यानी कि यू नीड टू प्रोवाइड दिस डॉक्यूमेंट्स डॉक्यूमेंट्स को अलवसीगा बोलते हैं ठीक है ये मैं अभी कर सकता हूं ठीक है जैसे आपने कहना है कि ये मैं अभी कर सकता हूं तो अरेबिक में बोलेंगे अकदर असौ हागा अकदर असौलह हैन यानी कि आई कैन डू दिस नाउ ठीक है आपके लिए अहम होगा जैसे कोई पॉइंट आ जाता है आपने किसी को कोई काम देना है तो आपने कहना है ये आपके लिए अहम होगा हाज सेकून मुहिमन लक ठीक है हाजा सेकून मुहिमन यानी कि बहुत ही अहम है इंपॉर्टेंट है लक यानी कि तुम्हारे लिए ठीक है ये आपके लिए अहम होगा दिस विल बी इंपॉर्टेंट फॉर यू हाज सेकून मुहिमन लक ठीक है मैं इस पर दोबारा नजर डालूंगा मैं इस पर दोबारा नजर डालूंगा तो रैबिक में बोलेंगे बर्जा अशोफ हाजा मर्रस बर्जा अशोफ हाजा मर्रसानिया यानी कि आई विल लुक इन टू दिस अगेन ठीक है एक और सेंटेंस है थोड़ा सा तवील है क्या आपने इस मीटिंग में शिरकत की क्या आपने इस मीटिंग में शिरकत की तो, तो रैबिक में बोलेंगे हल हजर अलजतम हल हजरत अलजतम हजरत यानी कि ये जो है आ, पास्ट की बात हो रही है यानी कि तुमने इसमें शिरकत की थी या नहीं ठीक है हजरत यानी कि तुमने हाजिरी दी थी या नहीं दी थी ठीक है अलजतम जो है वो मीटिंग को कहा जाता है यानी कि डिड यू अटेंड द मीटिंग और नॉट ठीक है अगर वीडियो पसंद आ रही है इसको लाइक करें हम आगे बढ़ते हैं मुझे ये जल्दी चाहिए जैसे कोई काम ऐसा आ जाता है कि हमें बोलना पड़ जाता है मुझे ये जल्दी चाहिए तो रेपिड में बोलेंगे अबगा हाद बबगा अब हाजा बसुरा ये जो है लोकल स्पोकन है ठीक है ना ये वो फुसहा नहीं है आप लोग ये मत समझा कि फुसहा है और आप फुसहा पढ़ के आए हुए हैं और ये वीडियो देख रहे हैं ये लोकल है जो वहां पर आमतौर पर बोली जाती है ठीक है अबगा हाद बसरा यानी कि मुझे ये जल्दी चाहिए और इंग्लिश में बोलेंगे आई नीड दिस क्विकली ठीक है इस मसले का हल क्या है इस मसले का हल क्या है म हुआ हल हादल मुश्किल म हुआ हल हादल मुश्किल यानी कि द दल्यूशन टू दिस सिचुएशन मुझे जल्दी से जवाब चाहिए मुझे जल्दी से जवाब चाहिए रवि रवि में बोलेंगे यानी कि जल्दी एहतियाज यानी कि जरूरत है या चाहिए एला एजा ऐजा बोलते हैं यानी कि जवाब को किसी आंसर को सरिया यानी कि जल्दी से ठीक है आई नीड एन आंसर क्विकली सब कुछ ठीक है यानी कि एवरी थिंग इज फाइन कुल्लू तमाम कुल्लु तमाम जब आपसे बोले कोई बोलेगा हाँ खलास कुल्लु शी जाह कुल्लु शी तमाम तो आप अरेबिक में बोलेंगे तमाम यानी के सब कुछ तैयार है या सब सब कुछ ओके है ठीक है या आप ये भी कह सकते हैं शी ओके शी तमाम दोनों कह सकते हैं आपका दिन कैसा गुजरा आपका दिन कैसा गुजरा यानी केफ कान योमक केफ कान योमक आपसे कल बात होगी आपसे कल बात होगी रह की माद बुकरा रह की मायाक बुकर यानी कि आपसे कल बात होगी आई विल टॉक टू यू टूमोरो ठीक है क्या यह मुमकिन है क्या यह मुमकिन है हल हाजा मुमकिन हल हाजा मुमकिन यानी कि इज दिस पॉसिबल तो दोस्तों ये थे वो तीस जुमले जो कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बोले जाते हैं और ऑफिस में बोले जाते हैं या किसी भी वर्क प्लेस पर जहाँ पर भी आप काम करते हैं ठीक है तो उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर आज की वीडियो पसंद आई तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और इस तरह की और, और वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और मजीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पर विज़िट करें जहाँ पर इस तरह की और भी बहुत सी वीडियोज़ लगाई गई हैं और आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ ये है कि एक और वीडियो भी बन रही है जो कि ड्रामा में बोलने वाली जो अरेबिक है उसको भी ट्रांसलेट किया गया है तो इनशाला वो भी बहुत जल्द अपलोड कर दी जाएगी तो जो लोग अभी तक व्हाट्सअप चैनल फॉलो नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है जाकर फॉलो करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखें टेक केयर अला हाफिज